सर्दी में एक छोटा नारंगी रंग का फूल मुरझा रहा था। पास बैठा एक कबूतर और उसकी साथी कबूतरनी ने उसे देखा और चिंता में पड़ गए। दोनों ने मिलकर अपने पंखों से फूल को ठंडी हवा से बचाया और बर्फ पिघलाकर उसकी जड़ों में पानी डाला। कुछ हफ्तों बाद फूल बड़ा होकर खूबसूरत झाड़ी बन गया। कबूतर खुशी से उसके बीज चग रहे थे कि अचानक एक भारी मोटरसाइकिल फिसलकर झाड़ी से टकरा गई। झाड़ी टूट गई, लेकिन कुछ दिन बाद नई कोंपल उग आई। फिर भी कबूतरनी रोते हुए बोली, और तुमने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।